हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं आपका दोस्त दर्शन सिंह सामंत और आज एक बार फिर से निकल चुका हूं छोटी सी हाइक पे। मेरे रूम से बस 45 मिनट की दूरी पे एक सूखी हुई नदी है। अभी पानी नहीं है इसमें बिल्कुल, तो इसी में मैं एक छोटी सी हाइक करूंगा ऊपर तक, देखता हूं कहाँ तक पहुंच सकता हूं। तो वीडियो देखिए लास्ट तक, पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए। मच्छर बहुत है यार, और कोरोना से बच के रहिए, मास्क पहनना ना भूलें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। जय हिंद। कैमरे के साथ चलना इतना इजी नहीं होता, बैलेंस भी बनाना पड़ता है और कैमरे को भी संभालना है, थोड़ा सावधानी से चलना पड़ेगा। पत्थर चले गया। एकदम मस्त मौसम और लंबे लंबे पेड़। किसी ज़माने में यहाँ पे बहुत बड़ा झरना बहा करता था और यहाँ पे नहाया भी था हम लोगों ने, लेकिन अभी एकदम पूरी तरह से सूख चुका है। अभी बरसात आते आते बहुत बड़ा हो जाएगा फिर दोबारा से। उधर चलते हैं, एक मिनट। पूरा गुफा बना। यहाँ पे एक बहुत ही ज़बरदस्त झरना था,
पिछली बार 2-3 लोग हम दोस्त लोग आए भी थे इधर, लेकिन अभी पूरी तरह सूख चुका है ये झरना। बरसात में दोबारा आ जाएगा, लेकिन फिर से यहाँ पे झरने में नहाने आएंगे हम, मज़ा आएगा बहुत। गुफा देखो, एक पत्थर बहुत बड़ा चट्टान है और इस पेड़ से एकदम टिका हुआ है। अगर ये पेड़ ऐसे खिसक गया तो ये नीचे भी आ सकता है। इस पेड़ के सारे टिका हुआ है पूरा। चलो 2 मिनट का रेस्ट लेता हूँ मैं यहाँ पे। 2 मिनट रेस्ट करने के बाद पानी वानी पीता हूँ, उसके बाद low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Stop paying so much attention when you're moving in another direction. Don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
अंधेरा काफ़ी हो चुका है, तो वापस जाने का टाइम आ गया। निकलते हैं वापस रूम की तरफ। इससे ज़्यादा अंधेरा होगा तो फिर चलने में दिक्कत हो जाएगी। ओह शिट। पेड़ देखो भाई, पेड़ ऊपर आसमान में हल्का सा उजाला है। ना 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 ना, ये तो नीचे को जा रहा है, मेरे को जाना पड़ेगा ऊपर को, वहाँ से ऊपर। रास्ता है या नहीं है? ओहो, इधर तो रास्ता नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, रास्ता तो बना लूँगा। यहाँ से गिरा तो अच्छी खासी चोट लग सकती, हड्डियाँ तो टूट ही जाएंगी, लेकिन हमको हड्डियाँ नहीं तोड़नी, हमको जाना है अच्छे से। क्या है ये, तो साला और ऊपर को जा रहा है भैया। कोई बात नहीं, और पहुंच चुके हैं हम रास्ते में। अब देखो पीछे पूरा लैंडस्लाइड हो रहा, इसमें गया था मैं थोड़ी देर पहले, वहाँ से ऐसे सब नीचे सीधे नदी में पहुँचे।
ये एक छोटा सा घर है इधर। What the fuck?